भैया 1 प्लेट फ्राइज देना। ओके भैया। अरे रुको रुको रुको, अरे भैया मेरे ना यहाँ से लेके यहाँ तक छाले हुए में, मिर्चे थोड़ी कम रखना। अगर मिर्चे मैंने खा ली तो मेरी मौत भी हो सकती है। तो मिर्चे नहीं डालूं? नहीं नहीं, मिर्चे डालो लेकिन इतनी डालना कि बस जायका आ जाए। मिर्च लग गई, मिर्च लग गई। पानी, जूस जूस पिला, मर जाऊंगा। अरे भैया क्या कर रहे हो? अभी मेरी मौत हो जाती मिर्ची खा के। तुम्हें मना किया था। अरे भैया मैंने तो बहुत ही कम मसाला डाला था, चलो गलती हो गई, माफ कर दो। गलती हो गई, माफ कर दो। पकड़ इसको। अरे भैया जूस और चिप के पैसे तो दे दो। अबे डॉक्टर के पास जा रहा हूँ, वो पैसे अब मैं डॉक्टर को दूंगा। तेरी में चिप्स और जूस मिल गया।